ये चूहा एक छिपकली से बचने के लिए एक बिल में जा छुपता है, लेकिन इसके सारे फल बाहर ही रह जाते हैं। चूहा चुपके से उन फलों को उठाने जाता है, लेकिन तभी इसके पैरों के नीचे एक चिड़िया का बच्चा आ जाता है। चूहा उसे साइड में रखकर आगे बढ़ता है, लेकिन बच्चा उसका पीछा करता है। तभी एक सांप उस चिड़िया को खाने के लिए तेजी से पीछा करता है, लेकिन समय रहते चूहा उसकी जान बचाकर उसे एक ऊंचे पत्थर पर रख देता है और फलों को दोबारा उठाने लगता है। लेकिन पत्थर पर बिच्छू चिड़िया को चारों तरफ से घेरने लगते हैं, इसलिए चूहा उसे वहां से बचाकर एक सूखे पेड़ के अंदर रख देता है। लेकिन वहां भी कुछ भेड़िया चिड़िया को देख लेते हैं। चूहा जहां भी उस चिड़िया को बचाने की कोशिश कर रहा था, वहां कोई न कोई जानवर चिड़िया को खाने के लिए टूट पड़ रहे थे। इसलिए चूहा बच्चे को सभी जानवरों से बचाकर एक पहाड़ पर लाता है और उसे उड़ाने की कोशिश करता है, लेकिन तभी एक चील उसे सच में उड़ा ले जाता है। चूहा बिना कुछ सोचे समझे उस चील के ऊपर कूद जाता है और चील को मारकर उस चिड़िया को बचा लेता है। कुछ साल बाद चिड़िया बड़ा हो जाता है और दोनों अच्छे दोस्त बन जाते हैं।